एक दिन राजू खरगोश और उसका बेटा चिंटू अपने खेत में गाजर उगा रहे थे। दोनों ने खेत में पानी डाला और खूब मेहनत की। कुछ हफ्तों बाद फसल तैयार हो गई। तभी हरामी बंदर तलवार लेकर खेत में आ धमका। उसने बिना कुछ कहे सारी गाजरें काटनी शुरू कर दी। राजू ने उसे रोका तो गुस्से में बंदर पर हमला कर दिया। राजू जमीन पर गिर गया और चिंटू रोने लगा, लेकिन फिर उसने हिम्मत दिखाई और झट से जंगोन किया। कुछ ही मिनटों में पुलिस पहुंची और बंदर को पकड़ लिया और उसे जेल में डाल दिया। ये क्या? आपने इस बहादुर खरगोश के लिए एक लाइक नहीं किया?